खासा महला पंजमा ठाकुर स्यों जाकी बने आई भोजन पूर्ण रहे अघाई। कछु न थोरा हर भगतन को खात खर्चत बिलछत देवन को रहाओ। जाका धनी अगम गुसाई मानुख की को केत चलाई। जाकी सेवा दस अष्ट सिधाई पलक दृष्टता की लागो पाई। जाको दया करो मेरे स्वामी कहो नानक नाही तिन कामी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। धन धन श्री गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी। किस तरह साढ़े भटकते मन एक वाहिगुरु अकाल पुरख नाल जोड़ते हैं आते कितनी दृढ़ता दे नाल इस पावन शब्द दी रहाओ दी पंक्ति विच फरमाते। कछू न थोरा हर भगतन को जेड़े हरि दे भगत हैं जिन्हां दी हरि नाल बण आउंदी है जिन्हां दे अंदर हरि उत्ते पूर्ण विश्वास हो जाता उन्हां नूं कदे किसे तरह की थोड़ कमी आउंदी नहीं। इत्थे ही बस नहीं कि उन्हां दियां अपनियां लोड़ां पूरियां होंदियां ने नहीं। खात खर्चत बिलछत धेमन को वो आप ते खांदे ही हन आप ते खर्चदे ही हन आप ते वरतदे ही हन वो अनेकां होरां दियां लोड़ां भी पूरियां कर दे। किना किना महापुरखां दी गल कीती जाए जिन्हां ने नाम जपिया ते नाम दी बरकत दे नाल अज उन्हां दे नाम उत्ते लंगर चलदे हन बड़े बड़े सेवा दे कार्ज हो रहे ने उन्हां नूं कोई कमी नहीं। अरे भाई जेड़ा उस परमात्मा दा हो जाए उहदे घर फिर कोई कमी नहीं रहिंदी। धन गुरु अर्जन देव पातशाह फरमाते ने कछू न थोरा हर भगतन को जेड़े हरि दे भगत ने उन्हां नूं कदे भी किसी चीज़ की कमी नहीं होती थोड़ नहीं होती। असी कुछ समा अपने नगर शाहबाद विच नाम तो उन्हां दा बाद विच पता लग्या भी बाबा हरबंस सिंह सी पर उन्हां नूं सारे वीर जी कहिंदे सन असी भी वीर जी कहिंदे। कई वारी देखिया उन्हां नूं बई एक जेब चो कढ़ी जाना एक जेब च पई जाना कोई लेखा पता है ही नहीं कदे कमी नहीं आई। तो गल की जेड़ा परमात्मा दा सच्चे मनो भगत बन जाए कछु न थोरा हर भगतन को हरि दे भगतां नूं किसे चीज की कमी रहिंदी। इसे तरह एक बारी गुरुद्वारा शीशगंज साहब के नाल इमारत का कुछ वाधा होना सी ते बाबा हरबंस सिंह जी बड़े ही कृपालु सन जिन्हां नूं दिल्ली वाले कहिंदे क्योंकि उन्हां दे निकटवर्ती सन बख्शी जोगिंदर सिंह। उन्हां दी बेटी शाहबाद विच व्याही सी ते परिवार नाल बड़ी नेड़ता सी। अक्सर वो इत्थे आ जांदे उस आउण जाण करके नेड़ता बन गई। बाबा जी बाणी नाल भी बड़ा प्यार करते सन
ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣਾ ਸੀ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿੰਨੀ ਕੀਮਤ ਚਾਹੀਦੀ। ਉਹ ਸੇਬ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਨੋਟ ਰੱਖੇ ਹਨ ਅਲਮਾਰੀ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਈ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਚੱਕ ਲਓ। ਕਮਾਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਗਿਣਤੀ ਮਿਣਤੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਗਲਿਆਂ ਕੋਲ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਸੌਦਾ ਕਰੇ, ਅਗਲਾ ਪੁੱਛੇ ਜੀ ਇੰਨੇ, ਅਗਲਾ ਕਹੇ ਜੀ ਇੰਨੇ, ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਚੱਕ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਦੇਖ ਕੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਸੱਚਮੁੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਛੂ ਨਾ ਥੋਰਾ ਹਰ ਭਗਤਨ ਕੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਮੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਖਾਤ ਖਰਚਤ ਬਿਲਛਤ ਦੇਮਨ ਕੋ, ਉਹ ਆਪ ਵੀ ਲੋੜ ਅਨੁਸਾਰ ਵਰਤਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੰਡਦੇ ਨੇ। ਦੇਖ ਲਓ ਗੁਰੂ ਕੇ ਲੰਗਰ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਕੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਐਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਚਲਾ ਗਏ। ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੀਕਰ ਅੰਦਰ ਪਰਿਕਰਮਾ ਵਿੱਚ ਫਿਰਿਆ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੇਖਿਆ, ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੀ ਵੇਖ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਉਹ ਕਵੀ ਵੀ ਸਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਇਆ, ਇੱਟ ਖੜਕ ਕੇ ਦੁੱਕੜ ਵੱਜੇ ਨਾਲੇ ਤੱਪੇ ਚੁੱਲ੍ਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਵੀ ਰਾਜੀ ਨਾਲੇ ਰਾਜੀ ਭੁੱਲਾ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਮਾਰਤਾਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਕੀਰਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਢੋਲਕੀ ਵੱਜ ਰਹੀ ਔਰ ਗੁਰੂ ਕਾ ਲੰਗਰ ਅਤੁੱਟ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਆ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਦਾਸ ਕਥਾ ਕਰਨ ਗਿਆ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਲਾਭ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਵਾਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਲੰਗਰ ਦੇ ਕੜਾਹੇ ਬਣਾਏ। ਉਹ ਮੈਂ ਕੜਾਹੇ ਦੇਖਣ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇੱਕ ਕੜਾਹੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਇੰਨੇ ਕੁਇੰਟਲ ਖੀਰ ਬਣਦੀ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੜਾਹਿਆਂ ਦਾ ਆਕਾਰ ਵੇਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਡਰ ਸਨ। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਮਤਲਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕਮੀ ਨਹੀਂ, ਕਛੂ ਨਾ ਥੋਰਾ ਹਰ ਭਗਤਨ ਕੋ, ਖਾਤ ਖਰਚਤ ਬਿਲਛਤ ਦੇਵਨ ਕੋ, ਰਹਾਉ ਠਾਕੁਰ ਸਿਉਂ ਜਾ ਕੀ ਬਨ ਆਈ। ਬਸ ਆਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਠਾਕੁਰ ਨਾਲ ਬਣ ਆਵੇ। ਠਾਕੁਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਂਦੀ ਭਗਤ ਛਡਾਵੇ, ਬਾਂਦੀ ਭਗਤ ਨ ਛੂਟੇ ਮੋਹੇ, ਏਕ ਸਮੇਂ ਮੋਹ ਕੋ ਗਏ ਬਾਂਦੇ, ਤੋ ਫੁਨ ਮੋਹ ਪੈ ਜਵਾਬ ਨਾ ਹੋਏ। ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਕੀਤੀ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਭਗਤ ਤੇ ਛਡਾ ਸਕਦਾ, ਹਟਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਭਗਤ ਦੀ ਕੀਤੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹਟਾ ਸਕਦਾ। ਮੇਰੀ ਬਾਂਦੀ ਭਗਤ ਛਡਾਵੇ, ਬਾਂਦੀ ਭਗਤ ਨਾ ਛੂਟੇ ਮੋਹੇ, ਏਕ ਸਮੇਂ ਮੋਹ ਕੋ ਗਹਿ ਬਾਂਦੇ, ਤੋ ਫੁਨ ਮੋਹ ਪੈ ਜਵਾਬ ਨਾ ਹੋਏ। ਠਾਕੁਰ ਸਿਉਂ ਜਾ ਕੀ ਬਨ ਆਈ, ਭੋਜਨ ਪੂਰਨ ਰਹੇ ਅਗਾਈ। ਉਹ ਫਿਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਭੋਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਹਿੰਦੇ, ਰੱਜੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਭੁੱਖ ਵਿਆਪਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਦਾ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਰਹਿੰਦੇ। ਕਛੂ ਨ ਥੋਰਾ ਹਰ ਭਗਤਨ ਕੋ, ਖਾਤ ਖਰਚਤ ਬਿਲਛਤ ਦੇਵਨ ਕੋ, ਰਹਾਉ ਜਾ ਕਾ ਧਨੀ
अगम गुसाई जाका धनी जिन्हों का मालक खसम अगम गुसाई वो परमात्मा जिस तक गमता नहीं था, वो परमात्मा जो सारी सृष्टि का साई मालक बाणी विच ते पातशाह ने इसे लिखे हर जियो निमाणिया तू माण नचीजिया चीज करे मेरा गोविंद तेरी कुदरत को कुर्बान जाका तनी अगम गुसाई मानुख की को केत चलाई उथे मनुखां दी की चल सकती भाव मनुखां दी उथे की पुछ पड़ताल है वो जिन्हां दा मालक परमात्मा आप होवे जिसका साहेब डाडा होए तिसनू मार न सके कोए साहेब की सेवक रहे शरणाई आपे बख्शे देव डियाई तिसते ऊपर नाहीं कोए कौन डरे डर किसका होए। धन गुरु अर्जुन देव पातशाह ते फरमांदे जाको मुश्किल अत बने ढोई कोए न दे लागू होए दुश्मना साक भी भज खले सबो भजे आसरा चुकै सब असराओ चित आवै उस पार ब्रह्म तन लगै न तत्ती वाओ जे को होवै दुबला नंग भुख की पीर दमड़ा पल्लै न पवै ना को देवै धीर स्वार्थ स्वाओ न को करे ना किचो होवै काज चित आवै उस पार ब्रह्म ताने चल होवै राज जिस नाम हृदय सोई वड राजा जिस नाम हृदय तिस पूरे काजा ठाकुर स्यों जाकी बन आई भोजन पूरन रहे अघाई वो नाम रूपी भोजन दे नाल तिप्त रहते कछु न थोरा हर भगतन को खात खर्चत बिलछत देवन को रहाओ जाका तनी अगम गुसाई मानुख की कहो केत चलाई। इसलिए पातशाह बाणी द्वारा सानू प्रेरणा करते ने प्यारियो उस परमात्मा का दर ना छोड़ो। जे तुसी कीर्ति करनी है तो परमात्मा दी करो, जिस मथा टेकना तो परमात्मा नू टेको। बंदना हर बंदना गुण गावो गोपाल राय रहाओ बड़े पाग पेटे गुरदेवा कोट पराद मिटे हर सेवा चरण कमल जाका मन लापै सोग अगन तिस जन न ब्यापै सागुर तरिया साधु संगे निरपो नाम जपो हर रंगे पर धन दोख किच पाप न फेड़े जम जंदार न आवे नेड़े तृष्णा अगन प्रभ आप बुझाई नानक उदरे प्रभ शरणाई जाका धनी अगम गुसाई मानुख की कौकेत चलाई। आख्या जिहड़ा उस मालक दा बन जाए ते जिदे वर मालक हो जाए मनुख उहदा की बिगाड़ सकदा, क्योंकि परमात्मा दा अपना बिरद है अपने सेवक की आपे राखे आपे नाम जपावे जां जां काज किरत सेवक की तहां तहां उठतावे सेवक को निकटी होए दिखावे। आख्या उस परमात्मा नाल जुड़ो, सारी गुरबाणी सानू एक अकाल पुरख नाल जोड़े। आख्या किधरे होर पटकण दी लोड़ नहीं, जप मन
सतनाम सदा सतनाम हलत पलत मुख उज्जल होइए नित त्याइए हर पुरख निरंजना। आख्या वो परमात्मा कैसा है, इच्छा पूरक सर्व सुखदाता हर जाके वस है काम धेन। सो ऐसा हर त्याइए मेरे जीड़े ता सर्व सुख पावे मेरे मना। जप मन सतनाम सदा सतनाम हलत पलत मुख उज्जल होइए नित त्याइए हर पुरख निरंजन। जा हर सिमरन भया ता उपाद गत कीनी बड़भागी हर जपना। जन नानक को गुर ए मत दीनी जप हर भव जल तरना। आख्या जेड़ा उस मालक दा सेवक बन जाए उत्थे मनुखां दी की चलदी है, भाव मनुख कोई की बिगाड़ सकता। तो जा की सेवा दस अष्ट सिधाई, जिदी सेवा करन वाले दे को दस अष्ट सिधाई, दस विच अठ जमा कर दो, अठारह सिद्धियां नौ निधियां। प्रभ कै सिमरन रिद्ध सिद्ध नौ निद, प्रभ कै सिमरन ज्ञान ध्यान तत्बुद्ध। नव निधि अठारह सिद्धि पिछे लगियां फिरें, जो हर हृदय सदा वसाए। जा की सेवा दस अष्ट सिधाई, पलक दृष्टता की लागो पाई। प्यारियो थोड़े समय विच ओदी चरनी लग जाओ। गुरदेव कहंदे ने ओदे चरना नाल लगदियां ही बरकतां ही बरकतां ने, क्योंकि जिस दे होवे वल सो कदे ना हारदा। ओदी कदे हार हो ही नहीं सकती, ओनू कदे कमी आ ही नहीं सकती। मैं पढ़िया भगत कबीर जी बनारस विच रहिंदे सन, कई लोग उन्हां नाल ईरखा करते सन, क्योंकि जिहड़े उच्ची जात वाले सन उन्हां नूं ते इही साड़ा सी भी ए एक गरीब जुलाहा ते इहदी इन्नी मानता क्यों हो रही है। कहिंदे ने उन्हां ने ईरखा वसी हो के एक दफा भगत कबीर जी दे नाम ते झूठी मुठी एक चिट्ठी कढ़ दित्ती ते की लिखिया कि कबीर जी वल्लों फलानी तरीक नूं एक बड़ा वड्डा यज्ञ हो रहा ते सारे साधु संत अपनियां अपनियां मंडलियां लैके बनारस विच आ जाओ। भगत जी नूं पता ही कोई नहीं, एक काम सी उन्हां ईरखालू लोकां दा। हुण कबीर जी दे नाम तो सब दुनिया जाणू सी, जिथे जिथे चिट्ठियां पत्र सदा पत्र पहुंचे आ गए। भगत जी ने देखिया भी कोई खास दिहाड़ा तो है नहीं, पर साधुआं दीआं मंडलियां बड़ियां आ रही ने। किसे नूं पुछिया भाई की गल है, कहिंदे जी कबीर जी ने यज्ञ करना सानूं चिट्ठी गई है। कबीर जी नूं पता ही कोई नहीं, कबीर जी तो एकांत विच बह के सिमरन करन लग पए, पर मैनूं पता ही कोई नहीं। नतीजा की निकलिया, तरीक आ गई, बड़ा वड्डा कट हो गया। परमेश्वर जी ने सोचा हुण मेरे भगत दी हेठी हो जाएगी। परमेश्वर आप कबीर जी का रूप धार के आ बैठे, एडा वड्डा यज्ञ किया, ईरखालुआ ने भी पूरा जोर ला लिया भाई किसे ना किसे तरह की कमी घाट रह जाए तो कबीर जी की निंदा होवे, पर जिदी पिठ ते वाहगुरु आप होवे। कहिंदे सब पासे तन कबीर हो गई। कबीर जी दे कन्नां विच भी आवाज़ पई, कहिंदे इक कहिंदा सी जा रहा तन कबीर। कबीर जी ने उन्हूं बुला के पुछया क्यों भाई की गल है।
अंदर तुहानू नहीं पता, कबीर जी ने एडा वड्डा यज्ञ कीता, मैं कल्ला थोड़ा कह रहा, सारी दुनिया कह रही है धन कबीर धन कबीर। आह कबीर जी बड़े हैरान हुए ते की कहा, कबीर ना हम किया ना करेंगे ना कर सके शरीर, क्या जानो कि हर किया पयो कबीर कबीर। आख्या ना तो मैं कीता है ना मेरे विच समर्था है, ये वाहगुरु ने आप ही कुछ कर दिता, ते सारे पासे धन कबीर मुकदी गल। मेरे पातशाह कहंदे ने, जाको दया करो मेरे स्वामी, कहो नानक नाही तिन कामी। हे मेरे मालक जिदे उत्ते तुसी दया कर दिओ, कहो नानक नाही तिन कामी, उहनां नूं किसे तरहां दी कमी रह ही नहीं सकती, उहनां दे हथ विच बरकतां ही बरकतां ने। जाको दया करो मेरे स्वामी, कहो नानक नाही तिन कामी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।